स्टूडेंट्स, हाउ आर यू? आई होप यू आर फिट एंड फाइन। एज योर रिटन वर्क इज कम्प्लीटेड, नाउ इट इज द टाइम टू क्लियर द कॉन्सेप्ट्स। टुडे आई विल डिस्कस द फर्स्ट चैप्टर ऑफ ग्रेड 8, विच इज मैटर। सो फर्स्ट चैप्टर इज मैटर। लेट्स स्टार्ट। इन दिस चैप्टर वी हैव लर्नड अबाउट काइनेटिक थियोरी ऑफ मैटर, three states of matter in terms of movement of particles, energy contents in the three states of matter, change of state in matter using the kinetic theory, boiling, vaporization, melting, fusion, evaporation, condensation, sublimation, deposition, freezing, and change of state diagram. These all things we have discussed in this chapter. So first is, what is matter? Space is occupied by all the objects around us. A book is taking up space on the desk. We are taking up space on the benches or even in the classroom. Means this is an object, this is a pencil, this is an object. This takes space on, this they occupy space on the bench. And this is a glass, this is also object, this is also occupy space. Similarly, this is a book, this is a book, this is also occupy space on the bench. That means जो सभी चीजें होती है हमारे surrounding में वो क्या करती हैं, space occupy करती हैं. Every object has mass. It is the quantity of matter contained in a body. Mass and weight are two different things. Weight depends on the gravity of the earth. Mass is measured in a unit gram. Means every object has a mass. This is object, this is also has a mass. What is mass? Mass hota kya hai? Mass is the quantity of matter contained in a body. Means suppose this is a book, this is a book, this is a quantity of matter that is contained in the book, which is called mass. Means the quantity of matter which is contained by the object is called mass. Similarly, what is weight? Weight is also quantity of matter contained in a body, but giving rise to a downward force. Which downward force? That is gravity. So what is weight? Weight equal to mass into gravity. Means weight equal to mg. Next, anything that occupies space and has mass is called matter. Everything around us is made up of matter. Pizza is made up of matter. We are also made up of matter. Means what is matter? Anything that has mass. Means this is a pencil, this has some mass. Anything that has mass and occupies space, pencil also occupies space on the book. Means this is a pencil, this is occupy space. ये क्या करती है? जगह लेती है ना? This is occupy space, this is called matter. Everything around us is made up of matter. जो सभी चीजें होती हैं हमारे इर्द गिर्द वो किससे बनी होती हैं? मैटर से बनी होती हैं. जो पिज्जा हम खाते हैं वो भी क्या होता है? मैटर से बना होता है. वी आर ह्यूमन बींग्स, वी आर ऑल्सो मेड अप ऑफ मैटर. एन एप्पल ऑक्यूपाई स्पेस एंड हैज मास. वी कीप कटिंग द एप्पल इंटू स्मॉलर एंड स्मॉलर पार्ट्स. द स्मॉलेस्ट पार्ट ऑफ द एप्पल इज कॉल्ड एटम. मीन्स इफ यू हैव अ एप्पल, एप्पल ऑल्सो ऑक्यूपाई स्पेस एंड एप्पल हैज अ मास. मीन्स एप्पल इज अ मैटर. वी कीप कटिंग एप्पल. इफ अगर हम एप्पल को काटते हैं, काट काट कर इतना मीन्स एक इतना का पीस आ जो स्मॉलेस्ट पीस ऑफ द एप्पल इज कॉल्ड एटम. सो वॉट इज एटम? एटम इज द स्मॉलेस्ट यूनिट ऑफ द पार्टिकल. वॉट इज एटम? एटम इज द स्मॉलेस्ट यूनिट ऑफ द पार्टिकल. All things that we see and feel are made of
एटम्स, वी कैन नॉट सी एटम्स विद इन नेक्ड आई और इवन अ माइक्रोस्कोप. ऑल द थिंग्स दैट वी कैन सी एंड फील, जो चीज़ें हम देख सकते हैं, फील कर सकते हैं, वो सभी किससे बनी होती हैं? मैटर से बनी होती, एटम से बनी होती हैं. और जो एटम है वो इतना छोटा होता है, उसे हम अपनी नेक्ड आई और इवन विद माइक्रोस्कोप भी हम नहीं देख सकते. मीन्स वॉट इज एटम? एटम इज द स्मॉलेस्ट यूनिट ऑफ द पार्टिकल. सो वी कैन नॉट सी एटम विद द नेक्ड आई और इवन विद द माइक्रोस्कोप. नेक्स्ट, एटम्स मेक अप ऑल द मैटर्स अराउंड अस. डिफरेंट काइंड ऑफ एटम्स कैन मेक डिफरेंट काइंड ऑफ मैटर. फॉर एग्जाम्पल, सिल्वर इज मेड अप ऑफ ऑल वन काइंड ऑफ एटम्स. कार्बन डाइऑक्साइड इज मेड अप ऑफ टू डिफरेंट काइंड ऑफ एटम्स. कौन कौन से एटम? कार्बन एंड ऑक्सीजन एटम. मीन्स एटम, जो हमारे आसपास जितना भी मैटर है वो किससे बना होता है? एटम से. ऑल द मैटर्स आर मेड फ्रॉम एटम्स. जो डिफरेंट डिफरेंट मैटर होता है, डिफरेंट डिफरेंट मैटर मीन्स दिस इज अ ग्लास एंड ग्लास इज ऑल्सो मैटर. दिस इज अ बॉटल, दिस इज ऑल्सो मेड अप ऑफ मैटर. मीन्स इन ग्लास देयर आर डिफरेंट काइंड ऑफ एटम्स एंड इन बॉटल देयर आर ऑल्सो डिफरेंट काइंड ऑफ एटम्स. फॉर एग्जाम्पल, सिल्वर, जो सिल्वर होता है वो एक ही तरह के एटम से बना होता है. बट जो कार्बन डाइऑक्साइड, वॉट इज कार्बन डाइऑक्साइड? कार्बन डाइऑक्साइड इज अ काइंड ऑफ गैस, इज अ गैस विच वी एक्सहेल आउट. मीन्स कार्बन डाइऑक्साइड इज मेड अप ऑफ फ्रॉम टू डिफरेंट एटम्स, मीन्स कार्बन एंड ऑक्सीजन. नेक्स्ट, मैटर इज मेड अप ऑफ एलिमेंट. मैटर इज ऑल्सो मेड अप फ्रॉम एलिमेंट एंड एलिमेंट इज द सब्सटेंस विच कैन नॉट बी सब डिवाइडेड इंटू टू और मोर सिमिलर सब्सटेंसेस बाय एनी केमिकल और फिजिकल मैथड. इट ऑलवेज टेक्स पार्ट इन द केमिकल रिएक्शन बट मे और मे नॉट हैव एन इंडिपेंडेंट एग्जिस्टेंस. मीन्स जो मैटर होता है वो एलिमेंट से भी बनता है. वॉट इज एलिमेंट? एलिमेंट इज अ सब्सटेंस. एलिमेंट वो सब्सटेंस होती है जिसको हम आगे डिवाइड नहीं कर सकते. मीन्स कैसे नहीं डिवाइड कर सकते? जिसको हम सिमिलर सब्सटेंसेस में डिवाइड नहीं कर सकते किसी भी मेथड से, चाहे वो फिजिकल मेथड हो चाहे वो हो केमिकल मेथड. इट टेक्स पार्ट इन केमिकल रिएक्शन. वो केमिकल रिएक्शन में पार्ट लेते हैं एलिमेंट्स बट मे और मे नॉट हैव एन इंडिपेंडेंट एग्जिस्टेंस. उनकी खुद की इंडिपेंडेंट एग्जिस्टेंस नहीं होती. बट वॉट इज द स्मॉलेस्ट यूनिट ऑफ मैटर? जो स्मॉलेस्ट यूनिट होती है मैटर की वो क्या होती है? द स्मॉलेस्ट यूनिट ऑफ मैटर इज कॉल्ड मॉलिक्यूल. अ मॉलिक्यूल एग्जिस्ट इजिली इन नेचर. Also, a molecule may be an element or of a compound. A molecule of oxygen contains two atoms of oxygen, that is one molecule of oxygen. However, a molecule retains the physical and chemical properties of matter. तो मॉलिक्यूल क्या होता है? मॉलिक्यूल, व्हाट इज द स्मॉलेस्ट यूनिट ऑफ मैटर? जो मैटर की सबसे स्मॉलेस्ट यूनिट होती है वो क्या होती है? मॉलिक्यूल. मॉलिक्यूल एग्जिस्ट इजिली इन नेचर. जो मॉलिक्यूल होता है ना वो हमारे नेचर में इजिली एग्जिस्ट करता है. ऑल्सो मॉलिक्यूल मे बी एन एलिमेंट और ऑफ कंपाउंड. मॉलिक्यूल या तो एलिमेंट से भी बन सकता है और कंपाउंड से भी बन सकता है. A molecule of oxygen. You know what is oxygen? That we inhale. The gas which we inhale is called oxygen. Oxygen कैसे exist करता है? Molecular form में exist करता है. That is O2. इसे हम क्या बोलते हैं? One molecule of oxygen. However, a molecule retain the physical and chemical properties of matter. जो molecule होता है वो क्या करता है? Retain physical as well as chemical properties. Let's see. What is atom? Atom is the smallest unit. And what is element? Element is made up of atom. And if we combine one or more atom or one or more elements, then it makes the molecules. Means molecule is the smallest unit of the matter. This means atom, matter is made up from atoms as well as from elements or from the molecules. Next,
वी नो दैट मैटर कैन एग्जिस्ट इन थ्री स्टेट्स. हमें पता है जो मैटर है वो थ्री स्टेट्स में एग्जिस्ट करता है. वो थ्री स्टेट्स बेटा कौन सी होती हैं? दैट इज सॉलिड, लिक्विड एंड गैस. द मटीरियल्स लाइक वुड, स्टोन, आयरन एंड कॉमन सॉल्ट एग्जिस्ट इन दिस सॉलिड फॉर्म, वेयर एज वाटर, मिल्क, स्पिरिट, कैरोसिन, ऑयल एंड पेट्रोल एग्जिस्ट इन द लिक्विड फॉर्म. सम अदर मटीरियल्स सच एज एयर, ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड, नाइट्रोजन एंड वाटर वेपर्स एग्जिस्ट इन द गैशियस फॉर्म. यू हैव ऑलरेडी लर्न दैट ऑल मैटर्स ऑक्यूपाई स्पेस एंड मास. सॉलिड्स है डेफिनेट शेप एंड ऑक्यूपाई अ डेफिनेट स्पेस. लिक्विड हैव नो डेफिनेट शेप बट ऑक्यूपाई अ डेफिनेट स्पेस. वेयर एज गैसेज डू नॉट हैव एनी डेफिनेट शेप एंड ऑक्यूपाई एनी स्पेस अवेलेबल टू देम. मीन्स जो हमारा मैटर होता है, जो मैटर होता है, मैटर क्या होता है, जो क्या करता है, ऑक्यूपाई स्पेस करता है, और उसका क्या होता है, मास होता है. वो थ्री फॉर्म्स में एग्जिस्ट करता है. वो थ्री फॉर्म्स कौन सी है? सॉलिड, लिक्विड एंड गैस. द मटीरियल लाइक सॉलिड कौन सा होता है? दिस इज अ पेंसिल, दिस इज मेड फ्रॉम वुड, दिस इज कॉल्ड सॉलिड. जो आयरन होता है दैट इज कॉल्ड सॉलिड. लिक्विड में कौन कौन से आते हैं? मिल्क, वाटर, कैरोसिन. जो लिक्विड्स होते हैं वो क्या होते हैं? मिल्क, वाटर, कैरोसिन, स्पिरिट एंड पेट्रोल. दिस एग्जिस्ट इन लिक्विड फॉर्म. जो हम ऑक्सीजन इनहेल करते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड एक्सहेल करते हैं वो क्या होते हैं? गैशियस फॉर्म में होते हैं. जैसे एयर, एयर इज अ मिक्सचर ऑफ मैनी गैसेज. वाटर वेपर्स, जब हम पानी को बॉयल करते हैं तो हमारे वेपर्स निकलते हैं ना, दैट इज ऑल्सो एग्जिस्ट इन गैशियस फॉर्म. सॉलिड, सॉलिड क्या होता है? दिस इज अ सॉलिड, दिस हैज डेफिनेट शेप एंड ऑक्यूपाई स्पेस. मतलब डेफिनेट स्पेस ऑक्यूपाई करता है. लिक्विड्स क्या क्या आती है? डेफिनेट शेप नहीं होती. मीन्स इफ वी पॉर लिक्विड इन द अनदर कंटेनर दैट इज शेप, इट टेक्स द शेप ऑफ द कंटेनर. और गैसेस क्या होते हैं? ना तो उसकी डेफिनेट शेप होती है, ना वो क्या करते हैं, ऑक्यूपाई, वो उतनी ऑक्यूपाई स्पेस करते हैं जितनी उनको अवेलेबल होती है. मतलब इतनी के स्पेस में वो क्या हो जाते हैं? एडजस्ट हो जाते हैं कम से कम स्पेस में. नेक्स्ट इज काइनेटिक मॉलिकुलर थ्योरी ऑफ मैटर. काइनेटिक मॉलिकुलर थ्योरी क्या है? The theory which visualizes that all these substances, whether solid, liquids or gases, are made of molecules in motion is called kinetic theory of matter. Means वो theory जो visualize करती है substances को, चाहे वो solid हो, liquid हो और gases हो. Means जो matter को क्या करती है, visualize करती है वो जो मॉलिक्यूल्स से, जब उनके मॉलिक्यूल्स क्या होते हैं, मोशन में होते हैं. सो व्हाट इज काइनेटिक थ्योरी? जब हम क्या करते हैं, विजुलाइज करते हैं इनके मॉलिक्यूल, मैटर के मॉलिक्यूल्स को मोशन में, दैट इज कॉल्ड काइनेटिक थ्योरी ऑफ मैटर. दिस थ्योरी मे बी स्टेटेड एज फॉलोस. इस थ्योरी ने क्या स्टेट किया है? ऑल मैटर्स, मैटर कौन कौन से? सॉलिड, लिक्विड और गैस आर कंपोज ऑफ न्यूमरस सब माइक्रोस्कोपिक पार्टिकल्स. मीन्स इट कंसिस्ट, ये किस किस से बने होते हैं? कंपोज ऑफ न्यूमरस नंबर ऑफ सब माइक्रोस्कोपिक पार्टिकल्स. वो सब माइक्रोस्कोपिक पार्टिकल्स कौन से हैं? एटम्स, आयंस और मॉलिक्यूल्स. द पार्टिकल्स कॉन्स्टिट्यूटिंग सब्सटांसिस आर इन द स्टेट ऑफ कंटिन्यूस मोशन. मतलब जो जो पार्टिकल्स हैं वो क्या होते हैं? इन द स्टेट ऑफ कंटिन्यूस मोशन. वो लगातार क्या करते रहते हैं? मोशन में मूव करते हैं. मोशन कौन सा होता है? जहाँ तो वाइब्रेटरी होता है, जहाँ होता है ट्रांसलेटरी. वट इज वाइब्रेटरी मोशन? मीन्स वाइब्रेटरी मोशन इज टू एंड फ्रो मोशन. मतलब वट इज टू एंड फ्रो मोशन? टू एंड फ्रो मोशन इज अ मोशन. टू एंड फ्रो मोशन इज कॉल्ड ऑसिलेटरी मोशन. वैन दिस ऑसिलेटरी मोशन इज वेरी वेरी एट फास्ट स्पीड, देन वी कॉल्ड इट वाइब्रेटरी मोशन. एंड वॉट इज ट्रांसलेटरी मोशन? मोशन इन अ स्ट्रेट लाइन. जब एक स्ट्रेट लाइन में मोशन होता है उसे हम क्या बोलते हैं? ट्रांसलेटरी मोशन. The particles of matter in the gaseous and liquid states particularly are executing random movement. Random means zigzag movement. What is zigzag movement? The means the particles of matter in the gaseous and liquid state क्या करती हैं? Zigzag movement. This is the zigzag movement. They collide with
another. They collide with one another, but these collisions are elastic. That is, the total energy of the colliding particles remains the same. वो क्या करते हैं, एक दूसरे के साथ क्या करते हैं, कोलाइड करते हैं, मतलब उनका जो कोलिजन होता है वो इलास्टिक. व्हाट इज इलास्टिक कोलिजन? जब उनकी टोटल एनर्जी क्या रहती है, सेम रहती है. द काइनेटिक एनर्जी ऑफ द पार्टिकल्स इज अ मेजर ऑफ द टेम्परेचर. द ग्रेटर द नंबर ऑफ इम्पैक्ट्स, द ग्रेटर विल बी द टेम्परेचर एंड प्रेशर एंड वाइस वर्सा. मीन्स द काइनेटिक एनर्जी ऑफ द पार्टिकल इज मेजर द टेम्परेचर. जो काइनेटिक एनर्जी क्या करती है, वो टेम्परेचर को मेजर करती है. द ग्रेटर द नंबर ऑफ इम्पैक्ट्स, जितने उसके नंबर ऑफ इम्पैक्ट, मतलब जितना उनका मोशन ज्यादा होगा, उतने उनका टेम्परेचर भी क्या हो जाएगा, ज्यादा हो जाएगा, और प्रेशर भी क्या हो जाएगा, ज्यादा हो जाएगा. अगर एंड वाइस वर्सा मीन्स, अगर उनके इम्पैक्ट कम होंगे तो उनकी टेम्परेचर भी कम होगा और प्रेशर भी क्या होगा, कम होगा. द एवरेज काइनेटिक एनर्जी ऑफ द मॉलिक्यूल्स इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू द एब्सोल्यूट टेम्परेचर ऑफ द गैसेस. मीन्स द एवरेज काइनेटिक एनर्जी, जो काइनेटिक एनर्जी होती है, वो क्या होती है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू द एब्सोल्यूट टेम्परेचर ऑफ द गैसेस. मीन्स दिस इज K is the kinetic energy. Kinetic energy is directly proportional to the absolute temperature, where T is the temperature. The kinetic theory describes heat as the average kinetic energy of the vibrating atoms and molecules of the substances, and an increase in kinetic energy of the substance take the form of heat. Means जो kinetic theory होती है वो क्या करती है, heat को भी describe करती है as the average kinetic energy of the vibrating. जब atoms क्या करते हैं, vibrate करते हैं, तो heat भी क्या होती है, produce होती है. जैसे जैसे kinetic energy क्या होती है, increase होती है, जैसे वैसे वैसे उसकी क्या होती है, उसमें heat क्या होती है, rise होती है. Now the states of matter, what are the there are four major states of matter. Three states of matter कौन सी होती हैं, solid, liquid and gas, and there is a one more state of matter that is called plasma. What is solid? Atoms are packed tightly together and a matter is composed. Such matter are known as solids. The matter is packed very tightly that you cannot walk through it. The shape of the solid remains same at the room temperature. Though solids are tightly packed, there is a small space between the atoms. Density of a solid matter is depend on how tightly atoms are packed. That is, density of wood and gold are different as there is more space between the atoms in case of wood in comparison to गोल्ड. मीन्स जो सॉलिड होता है उसमें क्या होते हैं, दिस इज अ सॉलिड, सॉलिड में क्या होते हैं, दिस इज अ सॉलिड, पेंसिल इज अ सॉलिड, सॉलिड में क्या होते हैं, जो एटम्स होते हैं, जो इसमें क्या होते हैं, मॉलिक्यूल्स होते हैं, मैटर होते हैं, वो क्या होते हैं, एटम्स होते हैं, टाइटली पैक्ड होते हैं. मीन्स सी हियर, वो क्या होते हैं, बहुत टाइटली पैक्ड होते हैं. मीन्स देयर इज अ नो स्पेस, एटमोस्ट नो स्पेस बिटवीन द एटम्स. द मैटर इज पैक्ड वेरी टाइटली, जो मैटर होता है वो क्या होता है, वेरी टाइटली पैक होता है. द शेप ऑफ द मीन्स, दिस इज अ पेंसिल, द शेप ऑफ द सॉलिड मीन्स, दिस इज अ पेंसिल, दिस इज अ सॉलिड, द शेप ऑफ द पेंसिल इज सेम. मीन्स एट रूम टेम्परेचर उनकी शेप को क्या होता है, कुछ भी नहीं होता, वो क्या रहती हैं, सेम रहती हैं. जितना ज़्यादा क्या होता है, सॉलिड टाइटली पैक्ड होते हैं, उतनी उसमें क्या होती है, स्पेस कम होती है बिटवीन द एटम्स में. डेंसिटी ऑफ सॉलिड क्या करती है, डिपेंड करती है कि कितना टाइटली क्या हो, जो एटम पैक है, मतलब कितनी उसके एटम्स क्या है, टाइटली पैक्ड है, ऐसी उसकी क्या, उस पर क्या करती है, उसकी डेंसिटी डिपेंड करती है. दैट इज डेंसिटी ऑफ वुड एंड गोल्ड आर डिफरेंट. मीन्स डेंसिटी ऑफ वुड, वुड में क्या होते हैं, जो एटम्स होते हैं वो क्या होते हैं, उसमें क्या होती है, स्पेस ज़्यादा होती है, और जो गोल्ड होते हैं उसमें क्या होती है, स्पेस कम होती है. दैट्स वाई द डेंसिटी ऑफ वुड इज लेस देन द डेंसिटी ऑफ गोल्ड. Next is liquid. What is better? Liquid. Liquid do not hold their shape at the room temperature. वो क्या करते हैं, वो hold नहीं करता shape. Atoms inside the liquids have more space in comparison to solid and they move slightly at all the time. Liquid does not hold the shape and it takes the shape of vessel or container in which it is kept. It changes the shape with the
चेंज इन वेसल ग्रेविटी इफेक्ट्स लिक्विड ऑल्सो वेन यू पोर वाटर इन अ ग्लास इट डज नॉट रिमेन ऑन द टॉप एंड इट गोज इन साइड द ग्लास हैंस इट द इफ द ग्लास इज हाफ फिल्ड देन द टॉप हाफ पार्ट डज नॉट हैव वाटर इवन इट कैन नॉट बी गिवन टू अनदर पर्सन विदाउट यूजिंग वेसल मीन्स जो लिक्विड होते हैं उनके क्या करते हैं वो उसे हम जिस भी कंटेनर में डालते हैं उसकी क्या करते हैं शेप ले लेते हैं ऐसे ही होता है ना जैसे वाटर को हम ग्लास में डाल दें तो वो ग्लास की शेप ले लेता है अगर हम उसे किसी कटोरी में डालेंगे तो वो कटोरी की शेप ले लेगा सिमिलरली जो एटम्स होते हैं ना लिक्विड में उसमें क्या होती है ज़्यादा स्पेस होती है इन कंपैरिजन टू सॉलिड मतलब सॉलिड में क्या होते हैं टाइटली पैक्ड होते हैं बट जो इन लिक्विड होते हैं उसमें क्या होती है स्पेस होती है दैट्स व्हाई दे मूव ऑल द टाइम ये क्या करते हैं मूव करते हैं लिक्विड डज इट चेंजेस द शेप विद द चेंज इन वेसल मतलब जो ग्रेविटी होती है ना वो ग्रेविटी व्हाट इज ग्रेविटी द डाउनवर्ड फोर्स वो क्या करती है लिक्विड्स पर इफेक्ट करती है बेटा कैसे करती है अगर हम वाटर को ग्लास में डालते हैं तो क्या करता है जो वाटर है वो ऊपर नहीं रहता वो क्या करता है ग्लास के अंदर चला जाता है ना दैट्स वाई द ग्रेविटी इफेक्ट्स द लिक्विड नेक्स्ट वॉट इज गैस गैस डू नॉट स्टे इन वन प्लेस दे ऑलवेज कीप ऑन मूविंग द स्पेस बिटवीन द एटम्स In case of gas is more than solid and liquid, hence they can move around easily. There is a bunch of gases in our surrounding that we even don't know many of them. Gases also take the shape of the container like liquid and even they can be composed to a smaller space. Gases also fill up the space as in case of balloon. Air below the air fills up the space inside the balloon. Gravity does not affect gases like solid and liquid. बेटा क्या होता है गैसेस क्या होती हैं गैसेस क्या करती हैं एक जगह पर नहीं रहती जैसे एयर है एयर इज अ मिक्सचर ऑफ गैसेस एयर क्या है हर टाइम मूव करती रहती है द स्पेस बिटवीन द एटम्स इन केस ऑफ गैस इज मोर मतलब जो एटम्स होते हैं गैस में उसमें क्या होती है सी हेयर बेटा एटम्स इन सॉलिड देयर आर दीज आर टाइटली पैक्ड इन लिक्विड देयर इज अ स्पेस एज कम्पेयर टू सॉलिड बट इन क्या होता है गैसेज में क्या होता है सॉलिड और लिक्विड्स की क्या होती है ज़्यादा स्पेस होती है दैट्स वाई दे मूव ऑल दी pines there is a bunch of gases in our surrounding we even don't know many of them मीन्स हमारे सराउंडिंग में बहुत सी गैसेस होती हैं गैसेस भी क्या करती हैं कंटेनर की शेप ले लेती हैं जिसमें हम डालते हैं मगर गैसेस क्या करती हैं स्मॉल स्पेस ले लेती हैं मतलब वो डेफिनेट स्पेस नहीं लेती जैसे लिक्विड और सॉलिड लेती हैं गैसेस ऑल्सो फिल अप द स्पेस गैसेस को हम स्पेस में फिल करते हैं लाइक हम जैसे बैलून में क्या करते हैं बेटा गैस फिल करते हैं तो एयर फिल अप द स्पेस इनसाइड द बैलून मतलब ग्रेविटी अफेक्ट सॉलिड ग्रेविटी डज नॉट इफेक्ट गैसेस लाइक सॉलिड एंड लिक्विड जैसे ये पेंसिल है पेंसिल को इसे मेड अप इसे नीचे चलेगी ना दैट ड्यू टू ग्रेविटी सिमिलरली लिक्विड इफेक्ट्स द ग्रेविटी इफेक्ट्स लिक्विड ऑल्सो बट ग्रेविटी डज नॉट इफेक्ट द गैसेज सो बेटा नेक्स्ट इज प्लाज्मा दिस इज अ न्यू स्टेट ऑफ मैटर ना प्लाज्मा प्लाज्मा वेन एक्स्ट्रा एनर्जी इज गिवन टू अ गैस थ्रू हीटिंग और इलेक्ट्रिसिटी अगर हम एक्स्ट्रा एनर्जी देते हैं गैसेस को थ्रू हीट एंड इलेक्ट्रिसिटी द पार्टिकल्स ऑफ द गैस स्प्लिट इन स्मॉलर पीसीज दीज दे आर वेरी हॉट एंड ग्लो दिस इज नोन एज प्लाज्मा मीन्स बेटा जब हम किसी गैस को एक्स्ट्रा एनर्जी देते हैं बाय हम एक्स्ट्रा बाहर से एनर्जी अप्लाई करते हैं थ्रू हीट एंड इलेक्ट्रिसिटी जो उसके पार्टिकल्स होते हैं वो क्या होते हैं स्प्लिट हो जाते हैं स्मॉलर पीसीज में और जो स्मॉलर पीसीज होते हैं वो बहुत ज़्यादा हॉट होते हैं और वो क्या करते हैं ग्लो करते हैं उसे हम क्या बोलते हैं वो क्या होता है प्लाज्मा Now come to the assignment number 1 which had already sent to you in the April month. So assignment number 1 come to the first question. What is differentiate between solid, liquid and gas according to their atomic arrangement. So what are solids? In solids, atoms are tightly packed, usually in a regular pattern. We have written na? In solids, क्या होते हैं? Atoms क्या होते हैं? Tightly packed. And in liquid, atoms are close together with no regular arrangement. और
लिक्विड में क्या होते हैं क्लोज, मतलब क्या होते हैं एक दूसरे के पास पास होते हैं, बट उनका कोई क्या होता है रेगुलर अरेंजमेंट नहीं होता। मतलब उसमें तो सॉलिड में क्या होता है रेगुलर अरेंजमेंट होता है, लिक्विड में क्या होता है रेगुलर अरेंजमेंट नहीं होता, वो मूव करते रहते हैं। गैस एटम्स आर वेल सेपरेटेड विद नो रेगुलर अरेंजमेंट, गैसेस में क्या होते हैं एटम्स क्या होते हैं वेल सेपरेटेड। नेक्स्ट इज व्हाट इज प्लाज्मा, प्लाज्मा क्या होता है बेटा अभी अभी हमने पढ़ा है ना, प्लाज्मा इज अ स्टेट ऑफ मैटर इन विच गैस इज स्प्लिट्स इनटू स्मॉलर पीसेस बाय अप्लाइंग एक्स्ट्रा एनर्जी इन द फॉर्म ऑफ हीट और इलेक्ट्रिसिटी। प्लाज्मा क्या होता है जो गैस होती है वो क्या होती है वो स्मॉलर पीसेस में स्प्लिट हो जाती है। कब स्प्लिट होती है, जब हम उसे बाहर से क्या देते हैं एक्स्ट्रा एनर्जी देते हैं इन द फॉर्म ऑफ हीट एंड इलेक्ट्रिसिटी। नेक्स्ट क्वेश्चन, ऑन व्हाट डज द डेंसिटी ऑफ द सॉलिड डिपेंड्स, जो डेंसिटी होती है सॉलिड की वो किस पर डिपेंड करती है, हमने पढ़ा है ना किस पर बेटा डिपेंड करती है, जब जितने क्या क्या है एटम्स कितने टाइट हैं, कितने टाइट क्या होते हैं एटम्स क्लोज टुगेदर, मतलब हाउ मच द एटम हाउ टाइटली द एटम्स आर पैक। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक्सप्लेन द इंटर मोलिकुलर फोर्सेज बिटवीन द पार्टिकल्स ऑफ सॉलिड लिक्विड एंड गैसेस। हमने क्या बताना है इंटर मोलिकुलर फोर्सेज के बारे में बताना है, जो गैसेज होती हैं उसमें क्या होती है इन गैसेज इंटर मोलिकुलर फोर्सेज आर वीकर, कि गैसेज क्या करती हैं मूव करती हैं ऑल द टाइम, दैट मीन्स द इंटर मोलिकुलर फोर्सेज इन द गैसेज आर वीकर सो दैट द मोलिकुल्स ऑफ अ गैस सो दैट द मॉलिकल्स ऑफ गैस मूव अपार्ट व्हेन दे कोलाइड, वो क्या करते हैं एक दूसरे में कोलाइड कर कर क्या करते हैं मूव करते हैं। नेक्स्ट, इन सॉलिड और लिक्विड में क्या होता है बेटा, सॉलिड में होती हैं सबसे ज़्यादा इंटर मोलिकुलर फोर्सेज होती हैं, और लिक्विड में भी क्या होते हैं इंटर मोलिकुलर फोर्सेज ज़्यादा होती हैं गैसेस के मुकाबले, बट सॉलिड के मुकाबले क्या होती हैं थोड़ी सी कम होती हैं। इंटर मोलिकुलर फोर्सेज आर वीकर इंट्रैक्शन होल्ड मॉलिकल्स क्लोज टूगैदर वैन दे आर इन लिक्विड और सॉलिड, इंटर मोलिकुलर फोर्सेज की क्या होती है वीकर इंट्रैक्शन होती है जिसकी वजह से वो क्या रहते हैं क्लोज क्लोज रहते हैं, सो दैट द मॉलिकल्स ऑफ अ सॉलिड और लिक्विड डू नॉट मूव अपार्ट, जो मॉलिक्यूल्स होते हैं ना मॉलिक्यूल्स क्या करते हैं मूव नहीं करते गैसेज और सॉलिड्स के। नेक्स्ट इज विच इज़ द मोस्ट कंप्रेसिबल स्टेट ऑफ मैटर, सबसे कंप्रेसिबल स्टेट ऑफ मैटर कौन सी होती है गैस। डज ग्रेविटी इफेक्ट एनी स्टेट ऑफ मैटर, बेटा हमने पढ़ा है ना कि ग्रेविटी किसी स्टेट ऑफ मैटर को इफेक्ट करती है, एक्सप्लेन हाउ और कैसे करती है। बेटा व्हाट इज ग्रेविटी, फर्स्ट ऑफ ऑल ग्रेविटी क्या होती है, ग्रेविटी इज अ फोर्स और पुल दैट वन ऑब्जेक्ट हैज ऑन अनदर, जो क्या करते हैं पुल, जैसे ये क्या होता है पुल में इसको हम क्या बोलते हैं ग्रेविटी, जो एक डाउनवर्ड फोर्स होती है। सो एनी मैटर दैट हैज अ मास, जिसमें क्या मास होता है वो क्या करता है ग्रेविटी से इफेक्टेड होता है, बट क्या होता है जो सॉलिड्स और लिक्विड होते हैं उन पर ग्रेविटीज का इफेक्ट होता है, बट गैसेस पर ग्रेविटीज का इफेक्ट नहीं होता। नेक्स्ट क्वेश्चन, डिफाइन मैटर मास एलिमेंट्स एंड मॉलिक्यूल्स, दिस वी ऑलरेडी डिस्कस इन द चैप्टर। बेटा व्हाट इज मैटर, मैटर क्या होता है जो क्या करता है स्पेस ऑक्यूपाई करता है और क्या होता है उसका मास होता है दैट इज कॉल्ड मैटर, और मास क्या होता है इट इज द क्वांटिटी ऑफ मैटर कंटेन्ड इन द बॉडी, कितनी क्वांटिटी है मैटर की। एलिमेंट इट इज द सब्सटांस विच कैन नॉट बी सब डिवाइडेड इंटू टू और मोर सब्सटांसिस बाय एनी केमिकल और फिजिकल मैथड, एलिमेंट क्या होते हैं जिसे हम सब डिवाइडेड नहीं कर सकते एक और दो सब्सटांसिस में। एंड मॉलिक्यूल द स्मॉलेस्ट यूनिट ऑफ मैटर इज कॉल्ड मॉलिक्यूल, जो मैटर की सबसे स्मॉलेस्ट यूनिट होती है उसे हम क्या बोलते हैं मॉलिक्यूल। नेक्स्ट इज बेटा व्हाट इज काइनेटिक थियोरी ऑफ मैटर, काइनेटिक थियोरी ऑफ मैटर क्या होती है, मैंने आपको पढ़ाया था ना थियोरी विच विजुलाइज, जो विजुलाइज करती है दैट ऑल सब्सटांसिस कौन सी वेदर सॉलिड लिक्विड और गैस आर मेड ऑफ मॉलिक्यूल्स, ये मॉलिक्यूल से बनते हैं ना वो क्या होते हैं मोशन में रहते हैं। काइनेटिक थ्योरी क्या बात बताती है कि जितना भी हमारा मैटर है वो क्या रहता है उसके मॉलिक्यूल्स क्या रहते हैं मोशन में रहते हैं, उसे हम क्या बोलते हैं काइनेटिक थ्योरी ऑफ मैटर। नेक्स्ट इज व्हाट हैपन्स टू द एनर्जी ऑफ द मॉलिक्यूल्स इफ द टेम्परेचर इज इंक्रीजेज, अगर हम टेम्परेचर इंक्रीज कर देते हैं तो मॉलिक्यूल्स का पर क्या मतलब उस पर व्हाट हैपन्स उसकी एनर्जी पर क्या उसका असर होता है, अगर टेम्परेचर इंक्रीज हो जाता है द एनर्जी ऑफ द मॉलिक्यूल्स इंक्रीजेज, जब टेम्परेचर इंक्रीज होता है तो मॉलिक्यूल्स की एनर्जी भी क्या हो जाती है इंक्रीज हो जाती है, मीन्स वो जब हम टेम्परेचर इंक्रीज करते हैं तो मॉलिक्यूल्स क्या करते हैं ज़्यादा स्पीड से भागने लग जाते हैं, मतलब उसका मोशन क्या हो जाता है इंक्रीज हो जाता है। नेम द थ्री स्टेट्स ऑफ मैटर, बेटा थ्री स्टेट्स ऑफ मैटर कौन कौन सी हैं, थ्री स्टेट्स ऑफ मैटर आर सॉलिड
liquid and gas. I hope you all will understand the chapter. This is all about the assignment number 1. In the next assignment, we will discuss the assignment number 2 and the pending chapter. Thanks and have a nice day.